We are here to discuss the fifth lecture on circular motion. So let's move. I would like to revise the points which I have written yesterday only. Few points we have written for the dynamics of uniform circular motion. By considering a body performing uniform circular motion, we know very well that if an object performs uniform circular motion, it means its speed will be constant in a circle of radius r. As body is in uniform circular motion, it has only centripetal acceleration. Whenever the body will be under the uniform circular motion, it will have only the acceleration named centripetal. Okay, the net resultant force of providing this centripetal acceleration will be called centripetal force. जो भी फोर्स इस सेंट्रीपेटल एक्सेलरेशन को प्रोवाइड करने के लिए यूज होगा, दैट फोर्स विल बी कॉल्ड व्हाट? सेंट्रीपेटल फोर्स. इट मे बी एनी टाइप ऑफ फोर्स, फॉर एग्जांपल लाइक टेंशन, फ्रिक्शन, नॉर्मल स्प्रिंग फोर्स एक्सेट्रा. ओके, देन और द कॉम्बिनेशन ऑफ सच फोर्सेज आर ऑल्सो पॉसिबल. एंड स्यूडो फोर्स, सिंस दिस इज नॉट एक्चुअली द फोर्स अप्लाइड, ओके, इट कैन ओनली बी फेल्ट. सो द स्यूडो फोर्स नेवर प्रोवाइड द centripetal acceleration. Then we have seen that the summation of all the forces towards the center is nothing but the centripetal force, and the centripetal force will be written as what? Mass of the object into the acceleration of the body, which is centripetal acceleration v square by r. Next we see the centripetal acceleration. We have seen summation of all the forces towards center. M v square by r is nothing but mass into centripetal acceleration, because v square by r is a term which represent what? Centripetal acceleration. It should not be included in FBD. ये वाला जो force है, mass into centripetal acceleration, ये कभी भी object के free body diagram में या force body diagram में include नहीं करना होता है. Okay, of mass in the inertial frame. Inertial frame means ऐसा frame जो कि कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव कर रहा है या फिर स्टेशनरी है, रेस्ट में. सो आई विल टुडे स्टार्ट विद द स्टेप्स टू फॉलो इन सॉल्विंग सर्कुलर मोशन प्रॉब्लम्स. पुट अ स्मॉल हेडिंग, स्टेप्स टू सॉल्व, स्टेप्स टू सॉल्व द प्रॉब्लम्स, स्टेप्स टू सॉल्व द प्रॉब्लम्स based on problems based on circular motion. Only circular motion I will write, because the problem may include non-uniform also circular motion. So first step will be, you have to identify the circle in which the object is performing circular motion. So first step should be identify the circle and find radius in which the particle is performing, circular motion. CM I am writing for circular motion. Next, as we are dealing with what? Dynamics. Okay, dynamics of circular motion pe based jitne bhi problem honge. Dynamics bole to force ki study hogi, force ka calculation hoga, और मास का इंक्लूड, मास को भी अपने को कंसीडर करना पड़ेगा. तो सबसे पहले आपको क्या करना है, सर्कल को आइडेंटिफाई करके उस सर्कल का रेडियस फाइंड कर लेना. इसके बाद आप क्या करोगे, ड्रॉ फोर्स बॉडी डायग्राम. वी विल ड्रॉ द एफबीडी एंड वी विल सेलेक्ट एन एक्सिस एंड सेलेक्ट वन एक्सिस along the radial direction. Select one axis along the radial direction. Along the radial direction,
and apply न्यूटन्स सेकेंड लॉ ऑफ मोशन। इसके बाद आप क्या करोगे, न्यूटन्स सेकेंड लॉ ऑफ मोशन। क्या होता है न्यूटन सेकेंड लॉ ऑफ मोशन, फोर्स इक्वल्स टू मास इनटू एक्सेलरेशन। देन वी विल बी यूजिंग दैट रिलेशन हियर। इट मींस रेडियल डायरेक्शन, व्हाट इज द रेडियल डायरेक्शन हियर, इन एनी सर्कुलर मोशन द रेडियल डायरेक्शन विल बी द डायरेक्शन विच इज पॉइंटिंग टुवर्ड्स व्हाट, सेंटर। So along the center, whatever forces will be acting on the body, we will have to write all the forces, and we will have to use those forces in the Newton's second law of motion. It means along the radial direction. That means what? The summation of all the forces which are providing the centripetal force can be written as mass into the centripetal acceleration. You can put the value of centripetal acceleration as what? M v square by r. तो सेकेंड स्टेप में आपका क्या होगा कि रेडियल डायरेक्शन में जितने भी फोर्सेज हैं, इस पॉइंट को याद रखना, रेडियल डायरेक्शन में जितने भी फोर्सेज हैं इन सबको आपको सिलेक्ट करके आपको इन एक्सिस के अलॉन्ग क्या करना है, सेकेंड लॉ ऑफ मोशन को यूटिलाइज करना है। उसके बाद फिर आप क्या करोगे, अगर उन फोर्सेज के कॉम्पोनेंट किसी और डायरेक्शन में भी एग्जिस्ट कर रहे होंगे तो दूसरी एक्सिस को भी आपको आइडेंटिफाई करके यू विल हैव टू अप्लाई अगेन द न्यूटन सेकेंड लॉ ऑफ मोशन अलॉन्ग दैट एक्सिस। So I will write the third step, select another suitable axis. अगर होता है तो select करेंगे another suitable axis, and apply Newton's second law of motion. कोई और भी हो जिधर की जिस direction में की force exist कर रहा हो उस डायरेक्शन में भी आप क्या करोगे, एंड अप्लाई न्यूटन्स सेकेंड लॉ ऑफ मोशन, न्यूटन्स सेकेंड लॉ ऑफ मोशन। सो दीज आर द स्टेप्स विच वी आर गोइंग टू फॉलो टू सॉल्व दिस क्वेश्चंस बेस्ड ऑन सर्कुलर मोशन, डायनामिक्स ऑफ सर्कुलर मोशन। सो लेट्स सी द फर्स्ट क्वेश्चन। इन द फर्स्ट क्वेश्चन आई वुड लाइक टू हैव वन सर्कल, लेट मी हैव एटलीस्ट only 10 seconds, not more than that. Okay, we have a circle here. And on this circle, suppose this is a track, this is a circular track on which an object of mass m, is moving. This circle is actually this circle is on a plane. ये circle एक plane में है, ऐसा vertical नहीं रखा हुआ है, on a horizontal plane तो मैं ज्यादा अच्छा रहेगा, on a horizontal plane मतलब कि आपके table पे या फिर आपके फर्श पे रखा हुआ है, horizontal plane, circle is on a horizontal plane. तो इस सर्कल पे क्या है कि एक ऑब्जेक्ट है एम मास का, ये कुछ वी वेलोसिटी से घूम रहा है। जैसे कि आप अपने घर में किसी बच्चे के खिलौने की बात करो, छोटा सा ट्रैक बना हुआ था, उस पर कोई भी व्हीकल को आप चलाते हो, तो एम मास है इसका, वी इसकी क्या है, वेलोसिटी है। तो इस वेलोसिटी के कोरिस्पोंडिंग इसका कुछ एक्सेलरेशन होगा इसके नॉर्मल डायरेक्शन में, है ना, इस नॉर्मल डायरेक्शन में एक्सेलरेशन होगा। अब मान लो या फिर ऐसा करूं मैं, एक्सेलरेशन तो होगा ही होगा। अभी क्या करते हैं, जो ब्लॉक है, जो छोटा सा जो ऑब्जेक्ट है इस सर्कल पे, इसको मैं किसी एक स्ट्रिंग से बांध देता हूं सेंटर पे। ओके, ये कोई मासलेस स्ट्रिंग है, दिस स्ट्रिंग आई एम टेकिंग अ मासलेस स्ट्रिंग, मासलेस स्ट्रिंग, और मैं इसको घुमा रहा हूं कुछ वी वेलोसिटी। अब आपको मैं एक पुराने बिछड़े हुए पॉइंट पे लेके चलता हूं। मैंने क्या लिखा यहाँ पे, सेंट्रिपिटल फोर्स को प्रोवाइड करने वाले कौन कौन हो सकते हैं, टेंशन हो सकता है, फ्रिक्शन हो सकता है, नॉर्मल हो सकता है,
ओके, स्प्रिंग के फोर्स हो सकते हैं, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स हो सकते हैं, ग्रेविटेशनल फोर्सेस हो सकते हैं। अभी इस ब्लॉक को सेंट्रिपेटल एक्सेलरेशन प्रोवाइड करने वाला फोर्स कौन है? एनीबडी प्लीज मैसेज, प्लीज टेक्स्ट मी दैट व्हाट टाइप ऑफ फोर्स इज देयर इन्वॉल्वड इन प्रोवाइडिंग द सेंट्रिपेटल एक्सेलरेशन, जस्ट टेल मी। एनीबडी यू कैन टेक्स्ट मी हियर द टेंशन इन दिस थिंग। ओके द टेंशन, वेरी गुड आयुष, awesome. So the tension in the string here will provide the centripetal acceleration, and this tension will be responsible for this object of mass m to stay on this circular track. Samajhna baaton ko dhyan se, ye tension hi is block ko is circular path mein retain karke rakh sakta hai. Maan lo main string ko cut kar dun, तब तो ये बाहर निकल जाएगा सर्कल से, है ना। तो यहाँ जो सेंट्रिपेटल फोर्स प्रोवाइड किया जाएगा इस ब्लॉक को, मान लो अभी मैं ब्लॉक ऐसा घूम रहा है तो यहाँ भी तो पहुंचा होगा कभी, तो मैं इसको इसी पॉइंट पे मान के इसका अगर यदि एफ बी डी बनाऊ, सबसे पहले आपने क्या किया, यहाँ पे एक सर्कल आइडेंटिफाई कर लिया। मान लो इस स्ट्रिंग का लेंथ एल है, सबसे पहले आपने सर्कल आइडेंटिफाई किया और रेडियस फाइंड कर लिया सर्कल का, तो एल है रेडियस जो कि आपको दिख रहा है। अब आप क्या करोगे, इसमें इसका एफबीडी बनाओगे इस ब्लॉक का। मैं इसका एफबीडी बनाता हूं तो मुझे एक टेंशन दिखेगा जो कि किधर को होगा, टुवर्ड्स द सेंटर ऑफ दिस ब्लॉक, और ब्लॉक सरफेस पे रखा हुआ है तो इसका ऊपर की डायरेक्शन में एक नॉर्मल एक्ट करेगा और नीचे के डायरेक्शन में एक mg एक्ट करेगा। अब जैसा कि आपको नॉर्मल का मैंने कॉन्सेप्ट बताया था कि नॉर्मल या तो जीरो होता है या तो पॉजिटिव होता है, नेगेटिव कभी नहीं होता है। यहाँ पे नॉर्मल क्या है, ऑब्जेक्ट तो सरफेस पे ही रखा हुआ रह रहा है ना, सरफेस को तो छोड़ के बाहर नहीं निकल रहा है। तो ऑब्जेक्ट अगर सरफेस के टच में है, इट मीन्स नॉर्मल किसके इक्वल है, mg, क्योंकि जिस सरफेस पे आपने रखा है इस जिस सरफेस पे आप इसको रोटेट कर रहे हो वो सरफेस तो स्टेशनरी है, इसका मतलब नॉर्मल इक्वल्स टू mg, इस डायरेक्शन के फोर्स से तो हमें कोई मतलब है। इसको सेंट्रिपेटल एक्सेलरेशन कौन प्रोवाइड कर रहा है, तो टेंशन इस डायरेक्शन में टुवर्ड्स द सेंटर। आपको पता है कि इस एसी को एफबीडी पे शो नहीं करना है। यहां से आपके पास क्या आ जाएगा, टेंशन की वैल्यू आ जाएगी कितनी, mass of the block multiplied with this centripetal acceleration, and one more equation in the y direction you will get n equals to mg, जिसका कि अभी यहाँ पे कोई भी use नहीं है। अब इस acceleration की बात करो, what is the definition of centripetal acceleration, it is the velocity at that instant divided by the radius of the circle, this is the second point। तो यहाँ से आप tension find कर सकते हो, अगर velocity मान लो 5 meter per second दे दिया जाए और रेडियस दे दिया गया मान लो 1 meter और मास दे दिया 1 kilogram, तो क्या आप टेंशन बता सकते हो, यस ऑब्वियसली मास इज 1 5 square, मतलब 25 newton आ जाएगा फिर टेंशन की वैल्यू। ऐसे एक बेसिक से क्वेश्चन यहाँ पे बनाया जा सकता है। नाउ लेट्स मूव टू द अनदर क्वेश्चन, आई विल गिव यू द टाइम फॉर दिस क्वेश्चन टू सॉल्व। ओके फॉर ईच क्वेश्चन आई विल बी गिविंग यू ओनली 1 minute, सो यू हैव टू बी बिट फास्टर। If I show you, I will take this circle. Let me take this circle. And I will be making a very good diagram here. One second. Good morning, ma'am. Yeah, I know that, ma'am. Yesterday, okay. एक problem है यहाँ पे, एक circle है. Please don't text now. यहाँ से किसी L1 distance पे एक object है जिसका की mass M1 और इस M1 से
L2 डिस्टेंस पे मैं थोड़ा सा इसको और बड़ा कर लेता हूँ, अच्छा लगेगा डायग्राम देख करके। अब इस M1 से फर्दर L2 डिस्टेंस पे एक और मास कनेक्टेड है M2, ये L2 डिस्टेंस एक्चुअली ये स्ट्रिंग है, इस जन स्ट्रिंग, और इस स्ट्रिंग से ये वाला मास M2 कनेक्टेड, और इनको ओमेगा दे दिया। ये कनेक्टेड मास है, दोनों को दोनों कनेक्टेड है, और यहाँ पे आप स्ट्रिंग को मासलेस कंसीडर कर लेना। स्ट्रिंग को आप क्या कंसीडर करोगे? मासलेस। ओके, तो यहाँ जो फर्स्ट सेक्शन ऑफ द स्ट्रिंग है, इसमें मैं आपको बता दूं कि टेंशन T1 है और इसमें टेंशन T2 है, और इनको मैंने ओमेगा दे दिया गया है। ओमेगा इज गिवन, L1 एंड L2 इज गिवन। You have to find the tension. These motions are happening on horizontal plane. In horizontal plane. This is happening on an horizontal plane. You have to find the tension T1 and T2. I'll give you 1.5 minutes to answer this question.